नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल ITI गुरु में आपका स्वागत है। और आज हम आपके सामने एक वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों, सीलिंग फैन का एक और वीडियो हमारा अपलोड है जिसमें आपको मल्टीमीटर से उसके सिरों की पहचान करने के बारे में बताया गया। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सीरीज टेस्ट लैंप से तीनों सिरों की पहचान करके दिखाएंगे। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि कैपेसिटर के सिरे किन दो सिरों के साथ में जोड़ा जाता है। दोस्तों, ये हमारा सीरीज टेस्ट लैंप है और इसके ये दो सिरे हैं जो हमें सॉकेट में इंसर्ट करना है इस तरह से। और अब हमारे पास में इसके जो दो केबल है, ये सीरीज में इसको हमें शॉर्ट करने पर ये हमारा लैंप जो है जलता है। तो दोस्तों, अब हम इस सीलिंग फैन के तीनों सिरों की पहचान करते हैं कि किन दो सिरों में कैपेसिटर जोड़ेंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर तीन कलर दिया हुआ है, येलो, रेड और ब्लू। तो दोस्तों, हमें इन तीन सिरों में से एक सिरा कॉमन की पहचान करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इन दो सिरों के बीच में सीरीज टेस्ट लैंप लगाते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं कि हमारा जो लैंप है थोड़ा सा मीडियम जल रहा है, मध्य, और हम दूसरे टर्मिनल पर इसी के साथ में लगाते हैं। दोस्तों, अभी भी देख रहे हैं आप, लगभग ये अभी डीम तो जल रहा है पर दोनों के साथ लगभग समान रोशनी दे रहा है। दोस्तों, कॉमन सिरा की पहचान करने के लिए हमें उन दो सिरों को पहचानना है जिनके बीच में हमारा जो लैंप है वो सबसे कम जले, यानी कम रोशनी दे। दोस्तों, अब हम इन दोनों के बीच में देखते हैं। आप देख रहे हैं कि इन दोनों के बीच में इसकी अपेक्षा कम जल रहा है। मतलब कि दोस्तों, ये लाल वाला और ये नीला वाला दोनों केबल में हमें कैपेसिटर के दोनों सिरे जोड़ना है। इन दोनों को छोड़कर हमारा जो ये तीसरा वाला है, यह येलो कलर का जो केबल है, ये हमारा कॉमन केबल है। ये देखिए दोस्तों, ये तो इसी के साथ में ये समान रोशनी दे रहा है। और इन दोनों के बीच में हम देखते हैं रेजिस्टेंस ज़्यादा होने के कारण हमारा जो लैंप है बहुत ही कम जल रहा है। मतलब कि कैपेसिटर इन दोनों केबल में जोड़ेंगे। हाँ, तो दोस्तों, इसके कैपेसिटर के हम दोनों सिरे इन केबल से जोड़ देते हैं। इस तरह से हमने जोड़ दिया। ये एक सिरा हमने लाल वाले केबल के साथ में जोड़ दिया। दोस्तों, हमने कैपेसिटर को जोड़ दिया। अब हमको इसमें सप्लाई देना है। तो सप्लाई देने के लिए हमें मतलब सप्लाई सोर्स में फेस और एक न्यूट्रल। तो फेस और न्यूट्रल का यानी दोनों में से एक केबल हमें कॉमन में तो जोड़ना ही है दोस्तों, पर इन दोनों में से एक में हमें दूसरा वाला केबल जोड़ना है जिसमें या तो न्यूट्रल हो या तो फेस हो। कोई भी एक सिरा हमें कॉमन में रखना ही है, एक सिरा। बाकी जो दूसरा वाला है वो हमें कैपेसिटर के इन दोनों टर्मिनल में से एक में जोड़ना है। अगर दोस्तों हम इसमें जोड़ते हैं ये वाले सिरे में, और हमारा फैन अगर एंटी क्लॉकवाइज ऐसा घूम रहा है, तो दोस्तों ये जो है ऐसा अगर घूम रहा है तो हमारा फैन सही है, हमें उसी के साथ में उसे परमानेंट जोड़ के सप्लाई दे देना है। अगर दोस्तों यहाँ जोड़ने पर हमें अगर ये ऐसा एंटी क्लॉकवाइज यानी क्लॉकवाइज घूमता है इस टाइप से, तो दोस्तों हमें जो है इस सिरे को तो हमें जैसा का वैसा ही रखना है जोड़कर, पर यहाँ जो हम जोड़ेंगे और ऐसा घूम रहा है यानी कि क्लॉकवाइज, तो उसे एंटी क्लॉकवाइज करने के लिए हमें यहाँ से वो केबल निकाल कर इस वाले सिरे पर जोड़ना होगा। तो दोस्तों, हम चेक कर लेते हैं कि हमें इन दोनों में से किन दो सिरों के बीच में सप्लाई देना है। 3। तो दोस्तों, हम इसमें सप्लाई देने के लिए सीरीज टेस्ट लैंप से टेस्ट करते हैं। इस फैन को हम ऐसे उठा लेंगे थोड़ा सा, और हमारा फैन अगर इस टाइप से घूम रहा है दोस्तों, तो हमारा जो है फैन गलत होगा, उल्टा होगा।
यानी एंटी क्लॉकवाइज, नीचे से देखने पर ये क्लॉकवाइज दिखेगा, जो आपको ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है, तो ये नीचे से देखने पर आपको क्लॉकवाइज दिखेगा। तो दोस्तों हमें इसे एंटी क्लॉकवाइज घुमाने के लिए ये हमारा ऊपर से हमें क्लॉकवाइज दिखना चाहिए, यानी कि ये जो है ये ऐसा घूमना चाहिए इस दिशा में, और नीचे से हमें दोनों, अगर ये ऐसा घूमता है दोस्तों, हमें ऊपर से तो क्लॉकवाइज दिख रहा है, पर हम अगर नीचे से देखेंगे तो वो एंटी क्लॉकवाइज होगा। तो दोस्तों अब हम इसमें सप्लाई देके देखते हैं सीरीज टेस्ट लैंप के द्वारा। हम सबसे पहले एक रेड वाले के साथ जिसमें हमने कैपेसिटर जोड़ा और एक कॉमन वाले के साथ में इसे सप्लाई देते हैं। दोस्तों देख रहे हैं कि हमें ऊपर से देखने पर ये क्लॉकवाइज घूम रहा है, मतलब कि हमारा यहीं पर सप्लाई देने से ये हमारा फैन जो है सही घूमेगा। अगर दोस्तों हम कॉमन के साथ में इस वाले सिरे से सप्लाई देते हैं तो दोस्तों यह उल्टा घूमेगा, यानी कि ये जो है ऊपर से देखने पर एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, पर